हेलो गाइस, आज हम हैं टीवीएस स्पोर्ट बाइक की सर्विस। तो भाई आप हमारे वीडियो में बने रहो, आपको अच्छी तरह से बताएंगे कि किस तरह बाइक की सर्विस करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। और ये है भाई बाइक। भाई इस डार्ट को खोलते समय ध्यान रखा करो कि ज़्यादा जोर ना लगे, कि ध्यान से खोला करो। और हमें बाइक सर्विस में एक्टिव वॉश का लेते हैं यूज में, जो कि ऑयल इंजन ऑयल है वो एक्टिव वॉश का लेते हैं। ये भाई हमने फिल्टर इसके अंदर खोल लिया है और इसको भी हमने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। अब हम इसको फिटिंग करेंगे, तो आप हमारे वीडियो में बने रहो भाई। ये हमारा फिल्टर कंप्लीट हो गया है। अब इसका पीछा का टायर बनाएंगे, हम इसके अंदर बेरिंग वगैरह चेक करेंगे। चलो चलते हैं। की कड़ी भी काटनी पड़ेगी, क्योंकि ये देखो यहाँ से देखो पूरी अड़ी हुई है पीछे की ओर। तो भाई इसको खोल के थोड़ा आगे करेंगे, आगे करके फिर इस चेन की कड़ी को काट देंगे। और ये है जो चेन कूलर, जो कि मैकेनिक भाई है उनके लिए ये ज़रूरी चीज़ है कि भाई ये चेन कड़ी काटने के लिए चेन कड़ी का कूलर है, जो कि हर मैकेनिक भाई के पास होना चाहिए। और ये तो भाई शॉप पे मिल जाएगा, 100-150 रुपये का आ जाएगा। और इससे क्या है कि भाई जो कील वगैरह से निकालते हैं चेन की कड़ी, तो वैसे नहीं निकालना पड़ेगा भाई। ये छोटी मोटी
आपको कंप्रेसर से इसके पॉलिश करके दिखाते हैं। चलो बने रहो। ये देखिए भाई, पॉलिश करने के बाद बाइक की देखो चैसाटी भाई अलग हो जाती है। ये देखो भाई, कंप्रेसर से भाई पॉलिश करने का आनंद ही अलग आता है भाई। देखो कितनी शानदार हो रही है भाई। ये इंजन के भी यहाँ पे भी अच्छी तरह से हो जाती है इसके अंदर, कंप्रेसर के अंदर। तो भाई देखो लुक देखो इसका कितना शानदार है भाई।